बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बना रहे हैं भिंडी मसाले वाली ग्रेवी की। इसके लिए मैंने भिंडियाँ ले ली तकरीबन हाफ़ के जी, और इसके लिए मैंने प्याज 2 मीडियम साइज़ लेके उसको क्रश कर लिया है चॉपर में, और साथ 1.5 टमाटर लिया, उसको भी क्रश कर लिया है। जो खुश्क मसाले उसमें मैंने ले लिया हस्बे ज़ायक़ा नमक, सुरख मिर्च, मिक्स मसाला, हल्दी, अजवाइन और सूखा धनिया। आए आपके साथ रेसिपी शेयर करती हूँ।